एक ऐसा रेलवे स्टेशन जहां 42 सालों तक कोई ट्रेन नहीं रुकी। हालांकि इस दौरान उस स्टेशन से कई ट्रेनें गुजरती रहीं, क्योंकि ये कोलकाता और झारखंड को जोड़ने वाली एक मेन रेलवे लाइन थी। मगर जैसे ही ये रेलवे स्टेशन आने वाला होता है तो ट्रेन रुकना तो दूर, ट्रेन की रफ्तार और तेज हो जाती है। और इस स्टेशन का नाम है बेगुन कोडार। कहते हैं कि जब रात के अंधकार में कोई ट्रेन बेगुन कोडार स्टेशन से गुजरती है तो कुछ ऐसा होता है जिसे देखने की हिम्मत हर किसी में नहीं होती। एक ऐसा स्टेशन जो दशकों से वीरान पड़ा है और जिसे भारत का सबसे डरावना रेलवे स्टेशन कहा जाता है।